यदि आपको सदा सदा के लिए सुखी रहना है तो प्रेम करना होगा केवल अपने कर्मों से। और अगर तू कुछ बाजी हार गया तो कोई दिक्कत नहीं, तुझे उससे भी कुछ सीख मिलेगी। कि अगर तू कुछ बाजी हार गया कोई दिक्कत नहीं, तुझे उससे भी कुछ सीख मिलेगी। और एक बात ध्यान रख मेरे दोस्त, ये कलयुग है, मेहनत करेगा तो सब कुछ मिलेगा, अगर मांगेगा तो सिर्फ भीख मिलेगी।